अगर आप सेफ्टी टैंक बना रहे हैं तो इस तरह आप बना सकते हैं। जो देख रहे हैं इस वीडियो में, इस तरह बनाने से क्या होगा, आपको सेटरिंग नहीं करना होगा। प्लास्टर का भी सेफ्टी टैंक का ज़रूरी नहीं है। और इस तरह से आपको सिर्फ जाली ऊपर से रख के ढलाई कर देना है। उसके बाद आपका सेफ्टी टैंक सुरक्षित तैयार हो जाएगा। उसके बाद इसके अंदर कुछ नहीं करना है, सेटरिंग का झमेला खत्म और फिनिशिंग भी अच्छा हो जाएगा।